इस साल की रूपानी फाउंडेशन की कमिटमेंट ये है कि वी विल अलाइन आवरसेल्फ विद द प्रायोरिटीज ऑफ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। जो स्पेसिफिकली जो पीएम इमरान खान के जो इनिशिएटिव्स हैं क्लाइमेट चेंज के हवाले से, रिजिलियंस के हवाले से और प्लांटेशन के हवाले से, उसमें हम लोग कोशिश करेंगे कि जो हम्बल सी कंट्रीब्यूशन हमारी तरफ से हो सकती है वो उसमें कंट्रीब्यूट करें। प्लस जो अवेयरनेस जिन जिन कम्युनिटीज़ के अंदर और जिन जिन लोकेशंस के अंदर, बीट पंजाब, बीट केपी, बीट सिंध और जीबी, जिन जिन कम्युनिटीज़ के अंदर काम कर रहे हैं, उसमें हम माहौलियाती आगाही के ऊपर काम करेंगे।